हेलो फ्रेंड, मैं फिर से हाजिर हूँ एक नई वीडियो के साथ। तो आज मैं इस वीडियो में बताऊंगा कैनन LBP 2900। तो ये देखिए, ये है इसका मॉडल नंबर। तो इसमें एक कस्टमर हमारे पास ये प्रिंटर लेके आया है। तो ये देखिए, उसका नाम वगैरह हमने यहाँ पे लिखा हुआ है। तो इसमें जो प्रॉब्लम है तो मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ प्रिंटर को ऑन करके क्या प्रॉब्लम है। उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं, वीडियो फर्स्ट टाइम देख रहे हैं, तो इसके रिलेटेड हमने और भी वीडियो डाली हुई हैं जो कि आपको काफ़ी हेल्पफुल होगी। अगर आप चैनल पे नए हैं तो इस चैनल को लाइक कर लें, सब्सक्राइब कर लें, साथ वाले बेल आइकन पे क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर लें। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और मैं प्रिंटर को करता हूँ ऑन। तो ये देखिए, ये इसमें प्रॉब्लम आएगी तो मैं इसको ऑन करता हूँ। ये मैंने कर दिया। तो ये इसमें प्रॉब्लम है, देखिए ये इस प्रकार से ये आवाज़ें से निकाल रहा है। तो ये है इसमें जो प्रॉब्लम, वो यहाँ पे होता है एक अपना गियर सिस्टम। जो यहाँ पे पूरा यहाँ पे गियर सिस्टम होता है उसमें दिक्कत है। वहाँ पे क्लच गियर होता है, उसकी प्रॉब्लम है। ये मोटर की दिक्कत भी है ये। तो इस वीडियो में यही प्रॉब्लम को फिक्स करेंगे और मैं बताऊंगा कि इस प्रिंटर को कैसे अपने ओपन करना है, किस किस कहाँ के पे लॉक है, कहाँ पे स्क्रू है। तो पूरा एक आपके सामने इसको पूरा ओपन करूंगा ताकि आप भी देख सके कैसे ये ओपन होता है। उसके बाद प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट करेंगे और फिक्स करेंगे प्रॉब्लम को। और आप वीडियो को लाइक कर देना अगर आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। तो चलिए प्रिंटर को ओपन करते हैं। तो प्रिंटर को बैक साइड को ओपन कर लें। तो यहाँ पे दो स्क्रू हैं, एक तो ये वाला, यही यहाँ से ही प्रिंटर ओपन होना स्टार्ट होगा। तो पहले ये वाला जो स्क्रू है ये ओपन करना है, उसके बाद ये दूसरा है, दूसरा ओपन करना है। तो आप देख रहे हैं मेरा फ्रेंड इसको ओपन कर रहा है, वैसे ही आपने करना है इसको ओपन। कोई जल्दबाजी नहीं है, आराम से प्रिंटर को ओपन करें तभी आप इस प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट कर सकते हैं। बिना किसी सर्विस सेंटर ले जाए अपने घर में ही ये प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हैं। तो हो गया, इसको ऐसे उठा लें प्रिंटर को। उसके बाद यहाँ पे लॉक है ये देखिए, और इसको ऐसे बाहर निकाल लें। तो मैं एक बात और बनाना चाहता हूँ, यहाँ पे एक लॉक होता है। तो अभी इस प्रिंटर में लॉक है नहीं, यहाँ पे जो अटैच होता है देखिए यहाँ पे टूटा हुआ है। तो यहाँ पे से लॉक थोड़ा सा बाहर निकालेंगे तो यही बाहर निकल जाएगा। तो उसके बाद यहाँ पे एक लॉक होता है ये देखिए, इसको दबाएंगे तो ये लॉक निकल के सामने से बाहर को करेंगे ऐसे, तो ये भी कवर निकल जाएगा। तो अभी ये प्रॉब्लम यहाँ पे ये देखिए, ये है यहाँ पे क्लच गियर की दिक्कत है जिसकी वजह से ये प्रॉब्लम आ रही है। तो इस सेशन को ये देखिए, ये जो गियर सेशन है जो मैंने आपको बताया था, ये गियर सेशन है। तो इसको हम ओपन करेंगे और फाइंड करेंगे प्रॉब्लम को। अभी हमें यहाँ पे पता नहीं इसमें प्रॉपर प्रॉब्लम क्या है, तो कौन सी गियर की है। तो जब खोलेंगे तभी हमको मालूम होगा। तो पूरा ओपन करना पड़ेगा। तो इधर का कवर ओपन कर दिया, इधर का कवर ओपन होगा, वो भी ऐसे ही है। देखिए मैंने लॉक बताया था, उधर टूटा हुआ था, इधर है। इसको ऐसे करने के बाद, और यहाँ पे एक लॉक है, इसको करने के बाद ये देखिए, और यहाँ पे अभी ये प्रिंटर यहाँ पे खुल जाएगा। ये देखिए, ये कवर भी ओपन हो गया यहाँ पे से। हाँ जी, तो ये हो गया। इसको आगे को दोनों कवर ओपन हो चुके हैं। और उसके बाद एक लॉक यहाँ पे है जो फ्रंट कवर निकलेगा लेज़र का। तो अभी एक बात और, अगर आपके प्रिंटर लाइट दे रहा हो प्रॉब्लम, तो ये जो लेज़र यूनिट है ये होता है लेज़र यूनिट, तो इसको आपने क्लीन करना होता है। इसको ओपन करने के बाद आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। उसके बाद ये फ्रंट कवर निकालेंगे। यहाँ पे देखिए ये लॉक है, इसको यहाँ पे निकाल के, और ये दो स्क्रू है, एक उधर है। मेरे जो फ्रेंड खोल रहे हैं इसको, वो आपको दिखाएंगे कैसे निकलेगा। तो उसके बाद इसको ऊपर को उठा देंगे और ये कवर जो है कवर निकल जाएगा। तो ये देखिए निकल चुका ये कवर इस प्रकार से। तो ये पूरा इस वक्त ये नंगा हो गया प्रिंटर, पूरा डिसेंबल हो गया। तो ये भी गियर यूनिट यहाँ पे निकालेंगे। तो अभी हम USB कार्ड को डिस्कनेक्ट करेंगे यहाँ से, और ये 1 2 3 बाकी स्क्रू हैं उसको सभी को यहाँ पे निकालने के बाद जो अपना गियर वाला सेक्शन है वो हमको प्रॉपर दिखाई देने लग जाएगा। तो मैं बताता हूँ इसमें प्रॉब्लम क्या है। तो इससे रिलेटेड 3 प्रॉब्लम हो सकती है। पहली तो आपकी मोटर भी ख़राब हो सकती है। मोटर बता दूँ कहाँ पे, इसके नीचे होती है। एक क्लच गियर जो यहाँ पे होता है, तो एक बड़ा गियर होता है जो काफ़ी बड़ा होता है, वो भी ख़राब। 3 प्रॉब्लम हो सकती है। तो देखते हैं किस में प्रॉब्लम है, वीडियो के साथ बने रहें।
तो ये देखिए ये निकल चुका है, जो कार्ड था वो निकल चुका है। ये कार्ड मेन होता है, ये जिससे प्रिंट आउट निकलता है वो निकल चुका है। तो ये है पूरा प्रॉपर गियर सिस्टम देखिए। तो ये है मोटर, वो मोटर मैं इधर से भी आपको दिखा देता हूँ। तो ये देखिए ये है यहाँ पे मोटर। तो ये ऊपर को है इस प्रकार से। तो ये है मोटर पूरी ऊपर को निकली हुई है। तो अभी ये मोटर बिल्कुल सही है, क्योंकि इसमें जो है जो पत्ती हैं ये देखिए प्रॉपर यहाँ पे है, बिल्कुल ओके है। तो अभी और चेक करते हैं कहाँ पे दिक्कत है। तो फाइंड आउट करनी पड़ेगी ये प्रॉब्लम कहाँ पे है। तो एक एक गरारी निकाल के हम चेक कर सकते हैं। मैं आपको रिकमेंड करता हूँ, अगर आप फर्स्ट टाइम ओपन कर रहे हो तो इसकी पहले फ़ोटो खींच लें, तो आपको बाद में अटैच करना ईजी होगा। तो ये देखिए ये प्रॉब्लम मैंने बताया था ना, एक तो मोटर की हो सकती है, एक नीचे गरारी की हो सकती है। तो अभी ये बड़ी गरारी है देखिए, यहाँ पे ये देखिए यहाँ पे कट लगा हुआ है। तो यहाँ पे जो गरारी मिक्स जो है ख़राब हो चुकी है यहाँ पे देखिए। तो ये वाली चेंज करनी पड़ेगी हमें, और उसके बाद ये प्रॉब्लम फिक्स होगी। तो ये मार्केट से आपको नियर अबाउट नहीं 50 से 100 रुपये में मिल जाएगी, और आप इसको चेंज कर सकते हैं। तो अभी मैं इसको चेंज करके वीडियो फिर से रेगुलर करूँगा और आपको प्रिंट आउट निकाल के दिखाऊँगा। तो ये देखिए फ्रेंड, हमने यहाँ पे जो गियर था वो हमने यहाँ पे चेंज कर दिया, इसमें प्रॉब्लम थी वो चेंज कर दिया। तो अभी हम इसको यहाँ पे कार्ड लगा के फिट करेंगे, उसके बाद आपको प्रिंट आउट निकाल के दिखाएंगे और प्रिंटर को ऑन करके दिखाएंगे भी इसमें साउंड वो आ रही है या नहीं, जो प्रॉब्लम आ रही थी। तो वीडियो में बने रहें। तो ये देखिए फ्रेंड, यहाँ पे टोनर हमने यहाँ पे डाल दिए कार्ट्रिज। तो और अभी हम यहाँ पे मैंने जो वायर इसकी अटैच कर दी है और पावर बटन को ऑन कर दिया, ये देखिए यहाँ पे। तो अभी हम इसको ऑन करेंगे। तो ये देखिए सेंसर को किया ऑन। तो ये देखिए जो इसमें आवाज़ आ रही थी गरारी की, गियर की, साउंड की जो प्रॉब्लम थी वो फिक्स हो चुकी है। तो अभी हम निकालेंगे यहाँ पे एक प्रिंट आउट। तो ऐसी प्रिंट आउट मैं निकालूँगा। तो ये देखिए मैंने प्रिंट की कमांड दे दी, और यहाँ पे अभी तो प्रिंट यहाँ पे निकलेगा। तो ये देखिए यहाँ पे प्रिंट आ चुका है, और ये देखिए प्रिंट भी यहाँ पे निकल चुका है। तो मैं जो ये प्रॉब्लम है, तो ये कोई और प्रॉब्लम है, तो जो प्रॉब्लम थी वो फिक्स हो चुकी है। बाकी हम इसकी प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व कर लेंगे। तो उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होगा। तो इस वीडियो को लाइक कर दे, अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दे, और वीडियो फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके साथ वाले बेल आइकन पर जरूर क्लिक करें नेक्स्ट वीडियो के लिए। तो इस वीडियो में इतना ही, देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।